आजीम बसमीफ इंटरटेनमेंट फाइव यूट्यूब चैनल की जानब से मेरे तमाम सुनने वाले देखने वाले बहन भाइयों असल वरम वक् करोड़ों लाखों दरुद सलाम ख़त्मबी जी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा फ़रमाया गया ए ममनो अल्लाह की अतात करो और उसके पैगम्बर की अतात करो अगर आप मुतकी हो इसी तरह बताया गया है कि कुरान मजीद के अंदर इशाद है कि अय ए मुसलमानो ए ममनो अल्लाह आप आपलीसम पर दुरूद और सलाम भेजो क्योंकि अल्लाह और उसके फरिश्ते भी आप सल्हल वाल सर दरुद सलाम भेजते हैं सुबह अल्लाह मेरे बहन भाइयों आज का जो वजीफ़ा मैं लेकर आया हूँ वो आपने मेरे थंबनेल पे पढ़ लिया टाइटल में भी कि ज़मीन और आसमान बनने से भी एक हज़ार साल पहले अल्लाह पाक ने एक सूरत नाज़र फरमाई और अगर कोई उस सूरत की तलावत फरमाता है तो उसके जो भी उसकी दुआ है वो इन कबूल होगी और ये अल्लाह पाक ने यह सूरत तलावत फरमा कर वादा किया के पार कर जो मांगोगे फौरन अता करूंगा फरिश्तों ने कहा आमीन सौ फीसद गारंटी के साथ है मेरे बहन भाइयों क्योंकि अल्लाह पाक की कलाम के अंदर बहुत बड़ी ताकत है सारा कुरान अल्लाह की ही अजमत है लेकिन कुरान के कितने बोल हैं जो अल्लाह की अजमत को बहुत ज्यादा बयान करते हैं ऐतर कुर्सी ले लीजिए ला अल्लाह ला अल कम अल्लाह अल्लायर क्यूम सारी आयातल कुर्सी मेरे रब की अजमत है मेरे रब की किबरियाई है मेरे रब की बड़ाई है मेरे रब का जलाल है मेरे रब का वक़ार है सारी आयातल कुर्सी और जब अल्लाह की अजमत आती है फिर दुनिया की कोई अजीम चीज़ जो बजहर हो दुनिया की कोई अजीम चीज़ जो बज़ाह हो उसके सामने छोटी हो जाती है फिर पहाड़ चिड़िया बन जाते हैं और ज़रा बन जाता है मेरे अल्लाह की आजमतल मरुल्ला, फोक अल्लाह के अल्लाह की अज़मत ऐसी है फिर जिन पर जा, जादू या फिर दुश्मन भर फेर रहे हों या हसद फेर रहे हों कु करते हुए जो हसद करते हैं फिर ऐसे इंसान जिन के अंदर के कुत्ते होते हैं जिसे कुरान कहता है कि वो हमारे और हमारे अबीब की गुलामी से इतना दूर हो जाते हैं कि वो इंसान नहीं वो अंदर के कुत्ते बन जाते हैं खंजीर बन जाते हैं खबीस बन जाते हैं तो इससे भी बदतर हो जाते हैं तो जब अल्लाह की अज़मत आती है तो अल्लाह ऐसे लोगों को फिर शर से बचाता है और ऐसे लोगों को अल्लाह पाक मुसीबतों और तकलीफ़ों से बचाता है ऐतल कुर्सी अजमत और किबरियाई की आयत है जिसके अंदर अल्लाह पाक का जलाल है और फिर अल्लाह के साथ ऐतर कुर्सी में कोई निज़ाम शरीक नहीं अल्लाह होल्ला हो क्यूम हो सब सबको ऐतर कुर्सी आती होगी इन कभी ऐतर कुर्सी को पढ़ा करें ना इसको मैं नहीं और तर्जे में डूब कर पढ़ा करें कर्ज से नजात का वजीफा भी पूछा गया और कहा गया कि धोखा हुआ है धोखा देने वाला पैसा दे गया और जिसके साथ धोखा हुआ, हुआ वो मकरूज हो गया जो लोगों की जेब से लिया तूने वो तेरी जेब में रह नहीं सकता और जो अल्लाह के ख़जाने से लिया वो तेरी जेब में से जा नहीं सकता सुबहान अल्लाह अजली अबदी निज़ाम है आफा की शरमदी सरमदी निज़ाम है और ये शख्स जो कहता है कि मैं आज मैं मकरूज हूँ अल्लाह को अल्लाह उसको इज़्ज़त देगा इजत देख दिखाएगा यह रब का निज़ाम है और जिसने धोखा किया रब उसको जवार दे के दिखाएगा ये रब का निज़ाम है वजीफा ये है कि आपने शुरू में ग्यारह मरतबा मतलब है शुरू में द्रू शरीफ कम अज़ कम तीन दफ़ा पढ़े और आखिर में भी तीन दफ़ा द्रो शरीफ पढ़े और वजीफा आपने पढ़ना है तीन सौ तेरह बार तीन सौ तेरह बार थ्री हंड्रेड थर्टीन टाइम आपने ये वजीफा पढ़ना है हसब्ल या वारिस या नसीर हो हसबुन अल्लाह हसबुन अल्लाह हो वने मल वकील हो या वारिस हो या नसीर हसबुन अल्लाह हो वने मल वकील या वारिस या नसीर हसब हसबुन अल्लाह वने मल वकील या वारिस या नसीर इसको मुश्किल मुफ्त वक्त में भी पढ़ेंगे इन आसानी होगी और इसको मुस्तकिल पढ़ें तीन सौ तेरह बार सुबह शाम पढ़ें और रवाल पाक तीन दफ़ा और बहुत ज़िम्मेदारी तो यकीन ध्यान और पूरी की पूरी तवज़ अल्लाह की तरफ रखिए और उसके अलावा सारा दिन पढ़िए और अगर आपके घर के दूसरे अफराद भी पढ़ लें तो बहुत फ़ायदा होगा बहुत नफा होगा जितने अफराज ज्यादा करेंगे उतना उसका नतीजा अच्छा होगा उतना ही फायदा होगा आप ये पढ़ें और बहुत ज्यादा पढ़ें एक काम और भी करें कि रोजाना सिर्फ दस रुपए रोजाना सिर्फ दस रुपए आपने निकाल के एक तरफ रख देने हैं और हर जुम्मे के बाद उन जमे जो जमा किए गए कोई मीठी चीज लेनी है या पकानी और बच्चों में तकसीम कर देनी है छोटा सा मन है इसकी तासीर बहुत ज्यादा है क्योंकि अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में जब फरमा दिया कि बंदे तू जिस चीज की कोशिश करेगा रबे के नाथ तुझे वो देगा तो मेरे भाइयों आपको चाहिए साफ नीयत के साथ अल्लाह तबारकवा से रजू करते हुए माफ़ी मांगे अस्तफार करें अपने मसरे मसैल अल्लाह को बताएं इन शह तमाम मसरे मसैल हल हो जाएंगे रिज्क में बरकत होगी घरों में बरकतें होंगी दुश्मन का वार खता होगा हसद वाले का हसद खत्म होगा आपके घर में बरकतें ही बरकतें होंगी बच्चों में मोहब्बतें होंगी खानदान में मोहब्बतें होंगी बस अल्लाह का साथ पकड़ने लें फिर देखें आपकी कैसी कामयाबियां हासिल होती हैं गुनाहगार बंदे हैं बद किरदार बंदे हैं दुआ के लिए हाथ उठाएं आप सब या बार ताला या वादा शरीक शरी वा, के सुफैद या बार ताला हमें बखिश दे हमें मांगना नहीं आता बिन मांग गया था फरमा बार अपने प्यारे महबूब खातमी हजरत मोहम्मद मुतफा सल अल्लम के सद के बार हमारे ऊपर आसानियाँ पैदा कर बार शतान मरदूस से बचा इश्तानी सोचो इश्तानी ख्याल से बचा लोगों से बचा ठानी महफलों से बचा अपना नेक सच्चा पक्का बंदा बढ़ा बार रिस्क में बरकत ताफरमा बार रिस्क में बरकत ताफरमा अपनी जत के अलावा किसी का मोहताज न कर या अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर या अपनी अलावा किसी का मोहताज न कर जो ये वजीफा पर अगर इसमें कोई गलती कुताई हो गई हो तो माफ कर अपनी के अलावा किसी का मोहताज न कर फिर साजिद से आपको उनको प्रेस करें शेयर करें सदकह जा रही है बहुत शुक्रिया